हमारी। तो दोस्तों आज फिर से आ गया हूँ मैं रैन कैंपिंग करने के लिए। मौसम बहुत ही मस्त हो रखा है, ये देखो ऐसे बादल लगे हैं। आज थोड़ा और हाइट पे कैंपिंग करेंगे। अभी दूसरा चक्कर है गाइस सामान छोड़ने का रोड से। वहाँ हमने गाड़ी खड़ी कर दी है नीचे, यहाँ लगाएंगे हम ऊपर टेंट। ओहो लकड़ी के ले आया हूँ गाइज, ये सूखी लकड़ी मेरे को ठीक लग रही है, इसको काटते हैं। बारिश हल्की हल्की आ चुकी है दोस्तों, तो पहले टेंट लगा देते हैं, उसके बाद देखेंगे। फिर लकड़ी थोड़ा बहुत हो चुकी है। फटाफट लगा देते हैं गाइस टेंट, फिर बहुत तेज बारिश आने वाली है ऊपर से, भयंकर वाली। तो फटाफट टेंट लगा देते हैं गाइस बारिश आने से पहले पहले। चाय बना देते हैं गाइस पहले। वाह भाई वाह, चाय भी बन के रेडी है गाइस हमारी। क्या चाय, पहले देख तू डॉक्टर। तो भड्डू मसिया देते हैं दोस्तों, उसके बाद इसमें राजमा चढ़ाएंगे बॉईल करने के लिए। भड्डू में राजमा बॉईल करने में बहुत काफ़ी टाइम लगेगा, इसलिए मिट्टी का लेप करके इसको चढ़ा देते हैं। बहुत लंबा टाइम लगने वाला है इस पर ना। राजमा धो के डाल देते हैं गाइस, राजमा चढ़ा देते हैं भड्डू में। इस वाले भड्डू में बनाएंगे हम आज राजमा, भड्डू की दाल और भात। यार तो भड्डू पे हमने राजमा चढ़ा दिया है गाइज। ये लगाएगा कम से कम 2-2.5 घंटे पकने में। तब तक हम लकड़ियाँ और इकट्ठी करेंगे रात के लिए। घना घोर खुरेड़े लेगी गाइज, ये देखो भयंकर बारिश आने वाली है, भयंकर वाली। अच्छा रे इधर ही। हाँ देख दो। 1 घंटा हो चुका है गाइस राजमा को हमारी।
भाई साहब ये देखो मस्त पकड़ी है राजमा। काफी धुंध हो रखी है गाइस, ये धुआं नहीं है, ये धुंध है चारों तरफ। बारिश होने वाली है बहुत तगड़ी वाली। अब इसमें मारेंगे हम तड़का, इसको बाहर निकाल देते हैं। जो लो गाइस लाइक देता है। अबे वक्त धरना मैं ये पर डाला, इस पर डाल दे भैया। अब राजमा, राजमा पे तड़का लग चुका है गाइस। पीतल के भड्डू में बन रही है राजमा आज। चलेगा भाई। दाल पक चुकी है, दाल हमारी राजमा 4.5 घंटे बाद रेडी हुई है गाइस। चावल चढ़ा दिए। दाल बढ़िया बनी यार। हाँ गाड़ी भाई साहब 3.5 घंटे हो चुके हैं इसको नॉन स्टॉप पकते पकते। मेरे को लग रहा है अभी 45 मिनट और पकेगी और स्लो मोशन में। कैसा आ रहा टेस्ट? मजा आ गया। अब खाते हम खाना, हमारा बन चुका। तो चावल डालेंगे उस्ताद जी, पहले चावल डालेंगे। वाह भाई वाह, ये लो तनी। वाह गाइस भड्डू की दाल, वाह भाई वाह। तरस गए थे दाल भात खाने के लिए हम। हर्षिल की दाल, हर्षिल का राजमा है, चित्रा वो भी। काट रहे गाइस खीरा, प्याज, टमाटो, मिर्ची, लेमन। बढ़िया भैया। अरे लग चुके हैं हमारी 3 थालियां। ये बहुत चीता है चीता। हाँ नींबू नमक डाल दो, डाल ना निचोड़। आहा मजा आ गया। आजा। दाल भात है। खाना खा चुके हैं, ये बॉन फायर चल रहा है हमारा बढ़िया वाला। और बंदों को नींद भी आ रही है, सो रहे हैं, सो चुके हैं बंदे ऑलरेडी। और डोगेश भाई भी हमारे साथ ही सो रहे हैं, देखो मैं भी सोता हूँ। गुड नाइट गाइज। गुड मॉर्निंग गाइज, सुबह हो चुकी है। मौसम बहुत मस्त हो रहा है, रात भर बारिश लगी हुई थी, हल्की हल्की तो अभी भी लगी है।